कभी भी कनेक्टर जो है चेंज करने के लिए लोअर को असेंबली को जो है कम हीटिंग और कम एयर पे सेट करना और उसके बाद कनेक्टर निकालना। जिससे ना कनेक्टर जले ना स्ट्रिप। इसकी एक प्लस की लाइन शॉर्ट हो गई थी, इसलिए कनेक्टर रिमूव किया। तो अभी दूसरा कनेक्टर यहाँ पर साफ़ कर फिर लगाएंगे। लगाने से पहले जो है ट्रैक पर शोल्डर थोड़ा थोड़ा हर लाइन पे होना चाहिए। अगर नहीं है तो शोल्डर लगा दो। यहाँ पे पहले से एक्स्ट्रा शोल्डर है, इसलिए शोल्डर नहीं लगाया गया। लगाने के लिए भी सेम तरीका, एयर एकदम ज़ीरो पे रखना है और हीटिंग कम, और फिर आपको कनेक्टर रख के और असेंबली को हीट करना है। बस सारी लाइन ऑटोमेटिक लाइन टू लाइन कनेक्ट हो जाएगी। तो